ये प्यारी कबूतरी अपने लिए एक प्यारा सा घर बनाती है और फिर उसी घर में बहुत सारे अंडे देती है। कुछ दिन बाद अंडे से बच्चे बाहर निकलने लगते हैं, तो कबूतरी उनके लिए दाना ढूंढने जाती है। लेकिन तभी एक बड़ा बाज बच्चों के पास आता है और एक बच्चे को मुंह में पकड़कर उड़ जाता है। फिर जब कबूतरी घर आती है तो बाकी के सभी बच्चे कबूतरी को सारी बात बताते हैं, जिसको सुनकर कबूतरी बहुत उदास हो जाती है, क्योंकि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया